गाइस आज हमें गाजर का हलवा बनाना है, जिसके लिए हम 1 केजी गाजर लिए हैं, इसको कद्दूकस कर लिए हैं और इसके साथ कुछ ड्राई फ्रूट्स जाएगा ये है, और कुछ मिर्च लिए हैं जो 1 पाव के करीब है, और घी में इसको भूनेंगे। 100 ग्राम घी में भूनेंगे कम से कम, भून करके, और 1.5 पाव के करीब चीनी है। ठीक है, चलिए तो देखते हैं कैसा बनता है, उसके बाद आपको बताएंगे।